हेलो दोस्तों, वीडियो लास्ट करके तो बहुत मज़ेदार है। वाह, अब ये जो बहुत बढ़िया लड़का है बेटा। शादी चलो। करने के लिए जवान हो गया, मतलब शादी करेंगे। और इसके बाप इसे इतना प्रैक्टिस दिलवा रहा है कि ये अपने शाबाश पाइप से बेटा। मर ना सके। अब देखो हर एक जगह बाप इसका प्रैक्टिस दे वेरी रहा है, गुड। लेकिन लड़का सक्सेस हो रहा है कि शादी इसका हो जाएगा। वाह बेटा, कोई तुम्हारा बात नहीं, ट्रेनिंग तो बहुत अच्छा हो रहा है। अब इसका बाप देखो क्या करता है। अरे बाप रे, इतनी प्रैक्टिस के बाद वाह, भी अगर लड़की बहुत लड़के को बढ़िया। मार रहा है अब तुम तो शादी बहुत करने सी के लिए बात है। तैयार हो रहा है। सब ये लड़का लो, सीख थोड़ा जाओ। पानी पी लो। लेकिन एक सेकंड। अब ये क्या, अरे साला। जहर लगता है पानी में दे दिया। वाह बेटा, ओ अब भाई तुम शादी साहब, करने के लिए बहुत तैयार हो प्रैक्टिस गया मिल है। रहा है। तो अब रुको शादी जरा। इसका हो जाएगा। ओहो, शादी तो हो गया, लेकिन अब क्या ये बचे पाएगा या नहीं। ये हर जगह से, अरे बाप रे, खत्म।